हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू यमी रिव्यू। प्लीज़ सब्सक्राइब दी चैनल। और आज हम आपके लिए लेके आए हैं मिक्स सरप्राइज। और ये देखिए एग है ये, और इसमें अंदर ये फ्री टॉयज जो है वो रहता है। तो हम इसको जल्दी से अनबॉक्स करेंगे और देखते हैं इसमें क्या निकलता है। और इसमें कितने देखिए रंग बिरंगे ये सितारे से बने हुए हैं जी। इसमें चॉकलेट है छोटा छोटा। देखते हैं इसमें अनबॉक्सिंग के बाद इस तरह से टॉयज, ये जेम्स है दोस्तों। और जल्दी से देखते हैं। वाह, देखिए ये रंग बिरंगे जेम्स। और ये इसमें निकला है टॉय। देखते हैं क्या है ये टॉय। ओके, ये तो मुझे कोई गाड़ी लग रही है दोस्तों। ओके, केंचुआ है ये। और ये इसके टायर्स हैं। 1 2 3 और 4। टॉय, थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।